50। तो भाई स्टेप हेड अपने एकदम सेट हो चुके हैं बिल्कुल। ये 80 ml का फ्लश होता है पूरा, आपको इंजन में डालना पड़ता है। अब जो है कि ये नॉस्टो की ट्यूब डलेगी ऑयल एडिटिव। वेलकम बैक टू माय चैनल, दिस इज मी टीम राइडर बैक विद अ न्यू वीडियो। आज की वीडियो थोड़ी सी इन्फॉर्मेशनल होने वाली है आपकी बाइक की सर्विसिंग के रिगार्डिंग। आप में से कई हमारे दोस्त लोग, भाई लोग होंगे जो कि आप क्लासिक 350 रिबॉन को ओन करते होंगे या फिर ओन करने के लिए सोच रहे होंगे। इसकी सर्विसिंग के लिए गाइस जो मेन की पॉइंट्स है वो मैं आपको बताने वाला हूँ आज। आपको कौन सा इंजन ऑयल डालना चाहिए, क्या क्या यूज़ करना चाहिए। वैसे तो देखो, इंजन ऑयल जो हमारे रॉयल एनफील्ड वाले देते हैं सस्ता आता है, बट वो इतना अच्छा नहीं है। मतलब ठीक है यार, अगर आपकी डेली राइड अगर है लगभग 20-30 किलोमीटर और आप इतना हाई रेव नहीं करते हो, टॉप स्पीड नहीं ले जाते हो, तो ठीक है, सिटी राइड्स के लिए ठीक है। बट जैसे कि हमारा हो गया, तो हम लोगों को जाना होता है बाहर और हमारे थोड़े हाई रेविंग इंजन्स में आ जाते हैं कि हम हाई रेव चलता है हमारा थोड़ा। उस चीज़ के लिए आपको जो इंजन ऑयल अपग्रेड करना चाहिए वो ये है मोटोल 5115W50 4T4 स्ट्रोक मोटर ऑयल है। ये कुछ इसका MRP है और आपको ये 900 रुपये तक की रेंज में आई गेस मिल जाएगा मार्केट में से। मैं तो ये यहीं पे एक डिस्ट्रीब्यूटर है मोटूल के, उनसे उठाया है। और ये भी आप चेक कर लेना कि चीज़ ओरिजिनल है या फिर नहीं है। और इसका ओरिजिनल होने का मैं आपको बताता हूँ कि इसका क्या प्रूफ होता है। इसको आप देखो, यहाँ से खोलोगे, वैसे अभी ये खोलना ही है, हमने सर्विसिंग कराने जा रहे हैं हम लोग, क्योंकि ये देखो, ये इसमें यहाँ पर एक सील होती है और इसके अंदर पे भी एक सील होती है। अगर मैं आपको दिखाऊँ यहाँ पर, ये देखो, ये एक सील है। और गाइज़ ये आप ज़रूर चेक कर लेना जब आप लेते हैं इंजन ऑयल, मतलब लेने के बाद जब आप सर्विसिंग कराने जाओगे तो ये सील आप एक बार ज़रूर चेक करना, क्योंकि अगर उसके अंदर ये सील नहीं है तो इसका मतलब वो ओरिजिनल भी नहीं है। और एक और चीज़ है, ये यहाँ पर आपको एक बारकोड दिख रहा होगा स्कैनर से, इसको आप स्कैन करोगे तो मोटूल की वेबसाइट खुल जाएगी। और अगर आपके फ़ोन में अगर वो नहीं खुलती है इस बारकोड से, तो फिर आप समझ लेना कि वो भी फेक ही है और आपके साथ स्कैम हो चुका है। तो स्कैम से बचो और ऐसे ही भाई को फॉलो करते रहो, तुम्हारा भाई मेहनत कर रहा है तुम्हारे लिए। अब एक और चीज़ है जो कि आपकी बाइक की परफॉर्मेंस को थोड़ा सा इन्हेंस कर सकती है, जैसे कि ये लिक्विमोली का इंजन फ्लश शूटर हो गया। वैसे ये कोई स्पॉन्सर्ड वीडियो नहीं है, ये मैं अपने हिसाब से बना रहा हूँ अपनी परफॉर्मेंस के लिए बाइक की। चले आते हैं इसके एडिटिव शूटर पे। ये है फ्यूल सिस्टम क्लीनर। इससे क्या होगा, जो आपकी बाइक का फ्यूल सिस्टम होगा वो सारा क्लीन हो जाएगा। जो थ्रॉटल बॉडी से लेकर सब कुछ जितना भी सीन है, इंजेक्टर्स वगैरह सब क्लीन हो जाते हैं और बाइक की एवरेज बढ़ती है और उसकी परफॉर्मेंस में भी इफेक्ट आता है। लास्ट बट नॉट द लीस्ट, ये सबसे मेन काम है, ठीक है भाई, ये है सबसे मेन चीज़। ये 20 ml की 2 ट्यूब है, इसको कहते हैं लिक्विमोली मॉस्टो शूटर। ये है इंजन ऑयल एडिटिव। आपने इंजन ऑयल डाला, इंजन ऑयल अगर आप सेमी सिंथेटिक यूज़ करते हैं तो उससे क्या होता है कि कभी कभी ना जो इंजन ऑयल होता है वो स्टिक नहीं कर पाता आपकी बाइक के जो अंदर के जो पार्ट्स हैं उन पे ये लेयरिंग नहीं चढ़ा पाता, कई बार होता है। ये जो चीज़ है, ये आपकी बाइक में जो अंदर पार्ट्स हैं, इंजन के पार्ट्स हैं, उन पे ये एक लेयर क्रिएट कर देता है, जिससे कि वो जो लेयर क्रिएट होती है तो वो फ्रिक्शन उससे अच्छा हो जाता है। और जो ज़बरदस्ती की नॉइज़ होती है, जैसे टैपिड नॉइज़ हो गई, इंजन में जितनी भी नॉइज़ हो गई ना, तो ये उन सभी नॉइज़ को रिड्यूस करता है। और ये 20 ml की एक ट्यूब आई गेस 300 के अराउंड पड़ती है, 300 या 340 के अराउंड। ये एयर फिल्टर मैं अभी करोल बाग गया था रिसेंटली, जैसा कि आप सभी ने देखा है कि मैं बार एंड मिरर्स लाया हूँ अपनी बाइक के लिए। तो ये एयर फिल्टर मैंने तभी लगे हाथ ले लिया था, बट आप इसको रॉयल एनफील्ड से भी ले सकते हो, ज़्यादा कुछ फ़र्क नहीं आया। रॉयल एनफील्ड में 140 से 200 तक की रेंज का मिलता है और ये 100 रुपीज़ का मुझे करोल बाग से मिला, तो इतना कुछ फ़र्क आया नहीं खास। और पीछे वो देखो सिलेंडर उतर रहा है। अभी ना हम लोग हैं सुच्चे भाई के घर पे और हमारा कैमरामैन भी सुच्चा भाई है एज यूजुअल। तो गाइस, जैसा कि आप सभी को मैंने रिव्यू दिया है इन सब प्रोडक्ट्स का, और ये कोई स्पॉन्सर्ड वीडियो नहीं है, ठीक है, ना कोई मुझे स्पॉन्सर कर रहा है, ना किसी ने मुझे बताया। खुद से एक मेरा एक्सपेरिमेंट है कि मैं कैसे अपनी बाइक की मेंटेनेंस करूं, और इसका भी मैं रिव्यू दूंगा आपको। अभी मेरी जो बाइक है 11,000 ऑलमोस्ट चल चुकी है, 10,900 समथिंग पर है, 11,000 चलने वाली है और ये इसकी 4th सर्विस होने वाली है। तो अभी मैं आपको इस वाले इंजन ऑयल से रिव्यू दूंगा। और ये इंजन ऑयल जो है हमारा 5,000 किलोमीटर चलता है आराम से। सो अब इसके 5,000 किलोमीटर्स के बाद हम आपको रिव्यू देंगे कि कैसा रहा हमारी बाइक की जो परफॉर्मेंस है, सब कुछ है। तो चलो अब चलते हैं सर्विस सेंटर फटाफट। 11 बजे की हमारी अपॉइंटमेंट बुक हो रखी है। मुझे एक बार निकलने से पहले आपको इंजन की आवाज़ का भी कंपैरिजन करा देंगे कि बिफोर और आफ्टर रिजल्ट्स क्या थे। तो इंजन की मैं आपको ज़रा एक बार नॉइस चेक कराता हूँ।
फाइनली अब आ चुके हैं सर्विस सेंटर पे। अब देखते हैं यहाँ पे कराते, जॉब कार्ड अभी बनना है इसका। और सर्विस अपॉइंटमेंट बुक थी ऑलरेडी। 4th सर्विस है, किलोमीटर्स इसके 10,968। टैपिड नॉइस का इशू है। इसके रेयर ब्रेक्स हैं, जितनी बार भी ठीक करा कर लेकर गया हूँ ये कभी भी इसके रेयर ब्रेक्स लगे ही नहीं ढंग से। गाड़ी की 4th सर्विस है, गाड़ी का इंजन ऑयल चेंज नहीं होगा। हाँ, इंजन ऑयल में लेकर आया हूँ, चेंज नहीं होगा। हाँ चेंज नहीं होगा गाड़ी की 4th सर्विस। नहीं कोई बात नहीं, मैं अपने उससे मैंने करवाना है इंजन ऑयल चेंज। ठीक है, हो जाएगा काम। ठीक है। डिस्प्ले चेंज नहीं होगा। डिस्क पैड भैया, डिस्क पैड अभी इसके हर सर्विस पे ही वो हो रहे हैं। तो ये क्या बात हुई है, मतलब हर सर्विस पे डिस्क पैड चेंज करूँ? अभी पिछली सर्विस पे चेंज हुए हैं दोनों। फर्स्ट सर्विस में नहीं, अभी पिछली 3rd सर्विस पे दोनों चेंज हुए हैं। जैसे हाफ ब्रेक पे तुम चलते नहीं, हाफ ब्रेक पे कुछ नहीं चलती है, मेरा पैर ब्रेक पर होता ही नहीं है एक्चुअली। ये देखो, इसको आप दबाओगे ना, ये ढंग से प्रेस भी नहीं हो रहा है ये पूरा। तो गाइस सर्विस सेंटर पे बाइक खड़ी कर दी है। अभी बाइक का नंबर आने में लगेगा टाइम, और तब तक हम कुछ खाने के लिए जा रहे हैं। यहाँ पे छोले भटूरे वगैरह देखते हैं आसपास घंटाघर के पास। हाँ तो गाइस मैं क्या कह रहा था कि सब कुछ तो यार हम अपना ही लेकर गए हुए हैं। इंजन ऑयल भी अपना है, एयर फिल्टर भी अपना है। इससे अब तो ऐसा लग रहा है सर्विस सेंटर भी अपना है। तो गाइस अब चल रहे हैं, छोले भटूरे खाते हैं और उसके बाद फटाफट से चलते हैं वापसी। छोले भटूरे लेकिन मिलेंगे कहाँ से? अरे हाँ, मिल जाएंगे, परेड ग्राउंड है, यहीं पे मिल जाएंगे, बथेरे मिल जाएंगे। और गाइस अब मैं आपको दिखाता हूँ कि सर्विसिंग में क्या क्या होता है, कैसे होती है सर्विसिंग वगैरह हमारी। और आज का तो पूरा दिन हमारा यहीं पर जाएगा। मटका कुल्फ़ी मिली है यहाँ पे खाने के लिए। बता दो भैया कहाँ पर लगाते हो, और भी लोग आएंगे आपके पास खाने? यहीं पर लगाते हैं। जगह का नाम बताओ। ये गंदी पार्क है भैया। गंडी पार्क? अम्मा बहन पे आ जाऊंगा मैं, इनकी अम्मा बहन पे आ जाऊंगा। पार्क है, गांधी पार्क। अच्छा, हाँ जी, हाँ ले लो। जय श्री राम जी। श्री कृष्ण का नाम मेरे यहाँ पे जी जी। घंटा घर तक चले गए थे पैदल, सिर्फ कुल्फी खाने के लिए। खाने का कुछ लिया नहीं हमने। अब हम आ गए और आगे वापसी सर्विस सेंटर पे। तो गए सर्विस सेंटर के जस्ट सामने ही आए हैं हम लोग। वो देख लो कितनी भीड़ हो रही है वहाँ पे। सर्विस सेंटर के जस्ट सामने ही ढाबा है, यहाँ पे आए हैं खाना खाने के लिए। और सर्विस सेंटर में हो रही है बहुत ज़्यादा भीड़। यहाँ पे कुछ खाते हैं फिर देखते हैं, है ना भाई? हाँ भाई। भाई कुल्फी कैसी लगी? भाई क्या कल तो डालडा वाली खाई थी, आज अच्छी खाई। और छोले भटूरे ढूंढ रहे थे यार कि दिल्ली वाले छोले मिल जाए कहीं पे, बट मिले नहीं। कोई बात नहीं, अब यहीं पे पराठे खाते हैं। देहरादून है ना, अब यहीं पे पराठे खाते हैं, फिर चलते हैं। सामने भी बाइक है, देखेंगे चल के क्या हिसाब है। ये अपना कुछ खाना वाना आ चुका है। हाँ भाई, टेस्ट भी दे फटाफट। चलो भाई स्टार्ट करें। तो चलिए शुरू करते हैं। और यार ये देख लो, ये भी अभी ये देख ऐसे ही थे उस छोले भटूरे वाले के छोले भी। तो चलो भाई खाना करते हैं चालू, और मिलते हैं आपसे खाने के बाद। काम सारा चालू हो चुका है यहाँ बाइक का। ये जो है ना भैया, ये इंजन ऑयल के अंदर अभी डल जाएगा, जो अभी वाला ऑयल है। इसमें करके इसको 10 मिनट के लिए स्टार्ट छोड़ना है बाइक को, रेव मत करना, और ऐसे का ऐसे फिर ड्रेन कर देना सारा। ठीक है, अभी इसमें इंजन फ्लश डलेगा, उसके बाद सारा कुछ दिखाते हैं आपको कैसे होता है। तो भाई यही पहले टैबलेट का काम होएगा, उसके बाद देखते हैं। बाकी भाई बुला देंगे अभी। और बिल्कुल बढ़िया है, करमपुर वाला सर्विस सेंटर अच्छा काम कर रहे हैं यहाँ पे भाई सारे। सबसे पहले तो जो अभी काम हो रहा है वो इंजन टैबलेट का स्टार्ट हो रहा है, और देखते हैं। इंजन टैबलेट नॉइस इस बार बंद हो जानी चाहिए वैसे तो। बाकी उधर खड़ी है अपनी बाइक, यहाँ से 3rd स्लॉट में, वहाँ काम चल रहा है। बाकी देखते हैं कितना टाइम लगता है। अभी टाइम क्या हो गया भाई? पौने 1 बजने वाले, लगभग 3 बज जाएंगे। मैं बाइक ले जाते क्योंकि काम थोड़ा ज़्यादा है इस बार। पूरी डिटेल सर्विस है। अब देखते हैं क्या सीन रहता है। इंजन हेड खुलना चालू तो हो रहा है अभी आई गेस। बाकी गाइस आपको दिखाते हैं कि क्या रहता है, कैसे होती है इंजन टैबलेट वगैरह की जो सीन होता है वो दिखाते हैं एक बार। इससे क्या होएगा, जितना भी आपका अंदर गंद वगैरह होगा इंजन का सारा साफ़ हो जाएगा, क्लियर बिल्कुल। ये 80 ml का फ्लश होता है पूरा, आपको इंजन में डालना पड़ता है। A few moments later. ओवरऑल अब इसमें इंजन फ्लश जो हमने डाला था, उसके बाद अब आपको दिखाते हैं कि कैसे निकलता है इंजन ऑयल इसका। ये डेड है पूरा। गाइस ये देख लो, ये एयर फिल्टर हालत बिल्कुल डेड है। दोनों एयर फिल्टर है, यस दिखाना एक बार ये वाला एयर फिल्टर लग चुका है अब।
इसके तो भाई हालात ऐसे हो रखे हैं, बेचारा इसका पोस्टमार्टम कराओ। कितने का आते हैं सर्विस सेंटर में? 160 का होगा। 160 का आता है गाइस ये आगे रॉयल एनफील्ड का ऑयल फिल्टर 95 रुपीज़ का है ये। और ये यहाँ पे लग जाएगा अपना, एक ऑयल भी चेंज होगा। सरसों का तेल डाल सरसों का तेल डल जाएगा भाई इसमें हैं? ब्रेक लगा देगा और स्मूथ हो जाएगी फिर ये। या तो फिर पैर से रोक लेना, वुमेन Women. ये 1.5 लीटर है, 200 ml अभी दूसरे वाले बॉक्स में से निकल जाएगा। हाँ वही ना। ये वाली सील कह रहा था मैं, ये वाली आप एक बार चेक कर लिया करो कि अगर आपका इंजन ऑयल ओरिजिनल है कि नहीं है, इसी से पता लगता है। पट चालू। किसे लोड करके बैठा तो लोड करके बैठा। चालू हो चुका है इंजन ऑयल डलना। अब जो है कि ये मॉस्टो की ट्यूब डलेगी ऑयल एडिटिव, ठीक है भाई। अब ना इंजन ऑयल के ऊपर से ये डलेगा, ये दोनों डल जाएगी। ये 20-20 ml की हैं दोनों, इसको काटना पड़ेगा पहले। हाँ इंजन ऑयल का तो अपना हो चुका है पूरा काम डन। कवर खुल रहा है इसका, टैबलेट नॉइस चेक होएगी। और जिसको नहीं पता, ये दोनों ये जो है ना ये होते हैं टैपेट, ठीक है। और ये ऐसे जब चलती है बाइक तो ये चलता है ठक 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 ये किधर जाएगा ऐसे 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 चलते हैं ये। इसमें बिल्कुल जरा सा गैप रहना चाहिए इन टैपेट्स के बीच में, वरना ये टक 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 आवाज़ करते हैं। पूरा ही टाइट हो रखा वाला तो कुछ बोलना चाहेगा भाई? भाई एक टैपेट ऐसा ढीला छोड़ रखा था, दूसरा इतना टाइट है कि वो हिल ही नहीं रहा है। भाई ये काम ना देखने में लगते हैं कि बिल्कुल बस करेंगे हो जाएगा। हमें सुबह आए थे हम लोग और अब शाम होने वाली है, 3 बजने वाले हैं और अब भी काम बचा है बाइक में। तो वैसे तो पेशेंस चाहिए भाई इसके लिए ना बिल्कुल। ये लो गाइस, फ्रंट का भी सारा तामझाम निकल गया इसका। गाइस कमेंट करिए, अगर इस वीडियो में सवाल लगाते हैं हम इसका मुंह ऐसे ही कर देंगे। हाँ चुप रहे। और इसे KTM की लाइट लगा देंगे। माँ खराब हो जाएगा, मैं माँ अम्मा बहन पे आ जाऊंगा मैं इनकी। सब घर के पास आ चुके हैं गुप्ता बर्गर पे, ठीक है। यहाँ से बुर्गर खाएंगे और तब तक मैं सोचा यार क्यों ना इसको इसके ड्रग्स दे दिए जाए। ये देखो, ये 40 एडिटिव शूटर फ्यूल सिस्टम क्लीनर, ठीक है। यही है मेन असला बारूद, ठीक है। खोल ली टंकी को खोलो, छलक भी गया, और इसको ऐसे करके इसमें डाल देना। बोला पानी पिला दिया हमने। और अब इस पानी से क्या होएगा ना इस बाइक का, अब आपको इस पता भी नहीं है क्योंकि आप चलाते ही नहीं हो। क्योंकि आपने अभी तक इसको डाला ही नहीं है। भाई है इसमें अभी बूंद बूंद से घड़ा भरता है। अबे सही में भाई, ये देख कितना बचा हुआ है, निकल ही नहीं रहा वाला। ये डल चुका है बाइक के टैंक के अंदर, ठीक है। हाँ जो गाइस इसमें कह रहा था कि इसका कंपैरिजन करना है साउंड का बिफोर आफ्टर वाला, तो बाकी ये आप कंपैरिजन खुद ही कर लो, ठीक है। ये लो, पहले का और अभी का साउंड का डिफरेंस एक बार बता देना ज़रूर, ठीक है। अगर मेरे से पूछा जाए तो यार इसकी साउंड में ना बेस बढ़ चुका है, थंब बढ़ चुका है, ठीक है, और पावर इंक्रीज हुई है, नोटिसेबल है। ये देखो
सो गाइस फाइनली अब घर आ चुके हैं और लगभग सारा काम हो ही चुका है बाइक में। लाइक टायर चेंज होने थे, टायर चेंज करा दिए, नहीं सबसे पहले बार एंड मिरर्स लगाए, टायर चेंज होने थे, टायर चेंज करा दिए, सर्विसिंग हो गई। और आज बहुत ज़्यादा टाइम लग गया यार सर्विस सेंटर में। इंजन में टैबेट नॉइज़ की भी प्रॉब्लम थी। जो मेरा रेयर ब्रेक था, पिछला जो ब्रेक था उसका पेडल ढंग से काम नहीं कर रहा था। लाइक वायरिंग का भी थोड़ा इशू था, थ्रॉटल बॉडी क्लीन होनी थी, डिस्क पैड वो क्लीन होने थे, क्लच वायर थी। मेन जो मेजर इशू था वो इसी का था, इंजन टैबेट नॉइज़ का और वायरिंग का। ये हमारा हो गया। इसके लिए बिग थैंक्स टू रॉयल एनफील्ड आहूजा, करनपुर वाला सर्विस सेंटर है, जिन्होंने लाइक अलाउ करा वीडियो बनाने के लिए और इतनी अच्छी सर्विसिंग करके दी। जो वो भाई थे जो मैकेनिक कर रहे थे काम, उन्होंने भी अच्छा काम करा है। बाकी जो मैनेजर स्टाफ वगैरह था सबका बिहेवियर अच्छा था वहाँ का। कई बार ऐसा होता है कि आपको कई सर्विस सेंटर्स में मना कर देते हैं वीडियो बनाने से, बट अच्छा लगा कि ऐसे भाईचारे में रहते हैं सारे, और करने दिया हमें। अपना बाइक का जो भी काम था करवाया, अच्छे से करवाया सब कुछ। ईयर पियर्सिंग भी करा दिया आज मैंने ये देखो। और गाइस ऐसे ही मिलते हैं किसी एक नई वीडियो के साथ। आई होप सो आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेशनल लगी होगी, हेल्पफुल लगी होगी, और मिलते हैं ऐसी किसी नई वीडियो में। बाकी टिल देन बी सेफ एंड राइड सेफ। दिस इज़ मी टीम राइडर चिराग सेतिया साइनिंग ऑफ। बाय बाय।